ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ କି ନୂଆ ଜଏନ୍ କରିଥିବା ଏସ୍ପି ବରଗଡ଼ ତାଙ୍କର ଜିରୋ ଟଲରେନ୍ସ ଏଗେନ୍ଷ୍ଟ କୋରେକ୍ସ ଆଣ୍ଡ କଫ୍ ସିରପ୍ କିମ୍ବା କଣ୍ଟ୍ରାମିନାଟିକାଲ ଉପରେ ରହିଛି। ସେଥିପାଇଁ ଗତକାଲି गोटे इनफर्मेशन मिलता कि गोटे ब्लैक कलर मारुति सुजुकी जार रजिस्ट्रेशन नंबर OR02BM1698 रे गोटे किसी कंट्राबेंड आर्टिकल आसूची कटक रु तो से संबंध रे आईएससी मेलचामुंडा इनफर्मेशन पाई एसपी बरगढ़ को जोड़े एसपी बरगढ़ को डायरेक्शन क्रमे काली 3टा टीम होता गोटे टीम आईएससी पदमपुर लीड करते गोटे टीम आईएससी मेलचामुंडा एवं सहेलारू एसआई प्रमोद कुमार साहू लीड करते तार रूट थिला कि से कटक रु आसिकी भाया संबलपुर होकि से पाइकमाल जाता ताकू बेस करके आमे चाहिलु कि मेलछामुंडा थाना निकटस्थ आमे नाका द्वारा ताकू अटकेबू से नाकारे आईएससी मेलछामुंडा निजे से नाकारे उपस्थित थिले एवं जेमिति ताकू मो अटकेबा ट्राए करदिलु से पुलिस चेकिंग देखी यू टर्न मारिकी से पले जाइतिले एवं से पलेला समय ताकू पुलिस दौड़े कि से आम घास छक पाखे रखापी आम समर्थ होइतिलु एवं सेठिरे समस्त ताकू आनिकी आम एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट को सामने चेकिंग करबा द्वारा से कार रु 9000 टी नाइट्रोसम टैबलेट 480 बोतल वेन्सरे कफ सिरप एवं तांको ठारू गोटे वीवो मोबाइल आ गोटे तांको पोजेशन रु कैश ऑफ ₹2300 एवं से मारुति सुजुकी जोटा ब्लैक कलर OR02BM1698 सीज करथिलु एवं एनडीपीएस केस हिसाब रे से एक्यूज शोभा चंद्र साहू एलियास सरोज साहू जहाँ घर होची बनमाल थाना पाइकमाल ता नारे गोटे केस रुजु होईची अंडर सेक्शन 111 क्लॉज 2 क्लॉज बी बीएनएस रेडी विथ सेक्शन 21B एनडीपीएस एक्ट कंट्राबेंड आर्टिकल जो सीज होची तार अनुमानिक मूल्य 15 ରୁ 20 लाख हेबो एवं जहाकू जो बिक्री करबा पई जे आणुतिला से डायरेक्टेड किंबा से निजे रिटेलर हिसाब से बिक्री करने आनीला एवं आपन जानते एसपी बरगढ़ निर्देश क्रमे जो यांकर फॉरवर्ड लिंकेज और बैकवर्ड लिंकेज वेरीफाई कराहब एवं ता एगेंस्ट कार्यानुष्ठान ग्रहण करा